बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो आपको इस बाइक के इंजन की आवाज़ चेक करवाते हैं, उसके बाद आपके सामने इसके इंजन का फॉल्ट ट्रेस भी करेंगे और सॉल्व भी करेंगे। अगर इस तरह की आवाज़ अचानक से आपकी बाइक के इंजन से आने लग जाए तो सबसे पहला काम जो है आपने क्या करना है कि अपनी बाइक को डबल स्टैंड पे खड़ी करके ऑयल गेज खोल के ऑयल का लेवल चेक करना है। हो सकता है आप ऑयल चेंज करवाना भूल गए हो और आपकी बाइक में स्मोक का इशू हो और आपकी बाइक के इंजन से ऑयल जो है वो ख़त्म हो गया हो या कम हो गया हो, तो तब जाके इस तरह की आवाज़ आती है। या फिर दूसरा सिचुएशन ये भी होता है कि इंजन के अंदर ऑयल मौजूद होता है, ऑयल पंप काम ना कर रहा हो, फिर भी ये प्रॉब्लम आ जाती है, इस तरह की आवाज़ आ जाती है। तीसरी सिचुएशन में ये होता है कि हो सकता है बाइक के पुश रॉड जो हैं वो ख़राब हो गए। अगर आपकी बाइक में अचानक से आवाज़ आए तो ये तीन चीज़ों में से किसी एक चीज़ का प्रॉब्लम हो सकता है। तो आपके सामने फॉल्ट को ट्रेस करते हैं और सॉल्व करते हैं। अब हम इसका टैपर कवर खोल के ऑयल पंप चेक करते हैं और पुश रॉड चेक करते हैं। अब हम क्या करेंगे कि बाइक को टैपर्ड कवर खोल के हमने स्टार्ट करके चेक करना है इस एरिए पे ऑयल आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर जो इस एरिए पे ऑयल आ रहा हो तो फिर ऑयल पंप जो है वो काम कर रहा है। हो सकता है कि टैपर्ड कवर के ये तीन जो होल्स हैं ये बंद हो गए हों, ये भी आपने चेक करना है। बारीकी से आपने एक एक चीज़ चेक करनी है कि अगर आप फॉल्ट को ठीक करवा भी लें दोबारा से फॉल्ट ना आ जाए, क्योंकि जो भी चीज़ आपकी बाइक में ख़राब है उसको आप न्यू डलवा लेते हैं। अगर ऑयल की सप्लाई की वजह से वो प्रॉब्लम आया है और ऑयल की सप्लाई किसी भी वजह से बंद है तो वो चीज़ अगर आप चेक नहीं करेंगे तो जो प्रॉब्लम पहले आई है वो सेम दोबारा भी आ सकती है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑयल जो है वो आना शुरू हो चुका है, यानी कि ऑयल पम्प जो है वो सही काम कर रहा है। अब हम क्या करते हैं कि मैग्नेट को टॉप पोजीशन पे लेके आते हैं, इसके टैपर्स की फ्री प्ले चेक करते हैं कि ज़रूरत से ज़्यादा तो नहीं हो गई है। अब आप देख सकते हैं जो एग्जॉस्ट वाल है उसके अंदर फ्री प्ले जो है वो ज़रूरत से कई गुना ज़्यादा है। इसी तरह इनटेक वाल के अंदर भी फ्री प्ले जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा है। तो अगर इसी सिचुएशन में आप इन टैपर्स को टाइट कर देंगे तो मसला जो है परमानेंट ठीक नहीं होगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा कि ये जो टैपर्ड पट्टी है इसको खोलना होगा। अब ये जो दो पुश रॉड हैं बेसिकली ओल्ड मॉडल वाले डले हुए न्यू मॉडल में डाल सकते हैं, इशू नहीं है, लेकिन ये भी ख़राब हो जाते हैं। ये बेसिकली ख़राब उस वक्त होते हैं जब आपकी बाइक में ऑयल कम हो जाए या बग़ैर ऑयल के कुछ किलोमीटर आपकी बाइक चले। तो यहाँ पे ये जो गोली लगी हुई है ये स्टील की गोली होती है, लेकिन ये भी ऑयल ना होने की वजह से घिस जाती है। जब ये घिस जाए तो टैपर्ड के अंदर फ्री प्ले जो है वो ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से टैपर्स जो हैं वो ज़रूरत से ज़्यादा आवाज़ करने लग जाते हैं और ये दोनों में इशू आ जाता है। और अगर ये दूसरे वाले होते ब्लैक वाले तो हो सकता है ये ज़्यादा घिस जाते। और जब ये ख़राब होते हैं तो आप यहाँ पे अगर जो देखें, आप कोई और से देखेंगे तो नज़र आएगा कि ये जो रॉकर है यहाँ पे ये खुश्क चल रही है, जिसकी वजह से यहाँ से भी थोड़ी सी घिस चुकी है और इसका ये जो पुश रॉड है घिस चुका है। अब बेहतर यही है कि इनको आप तब्दील कर दें। अगर आप इनको नहीं तब्दील करेंगे तो बाद में ये इशू फिर आ सकता है, तो इनको आप तब्दील कर दें। और दूसरे नंबर पे आपको एक और भी चीज़ बता दूं, ये जो एरिया है इसका बिल्कुल प्लेन होना चाहिए, बिल्कुल प्लेन। अब ये प्लेन नहीं है, अगर आप गौर से देखेंगे ये प्लेन नहीं है।
जिसकी वजह से टैपट पट्टी जो है वो भी ख़राब होगी। अब हम जो पुश राड डालने लगे हैं क्रॉनलिफान कंपनी के पुश राड, क्वालिटी भी अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। और ये न्यू मॉडल वाले हम राड डाल रहे हैं, जो पहले वाले थे ये ओल्ड मॉडल वाले थे, डल ये भी जाते हैं न्यू मॉडल में। अभी हम जो राड है वो न्यू मॉडल वाले ही डाल रहे हैं। और जब भी कोई भी राड आप फिट करेंगे उनको लुब्रिकेशन आपने ज़रूर कर लेनी है दोनों साइडों से। इनको फिटिंग जो है वो आपने बहुत एहतियात से करनी होती है। ये अक्सर औक़ात पुश राड जो है अंदर इंजन के अंदर भी गिर जाते हैं, जिसकी वजह से आपको हेड सिलेंडर जो है वो खोलना पड़ सकता है। अब ये दोनों राड जो है फिट हो चुके हैं। पट्स को एडजस्ट करने से पहले एक दो मरतबा किक लगा के हमने राड्स जो हैं पुश राड जो हैं अपनी जगह पे अच्छी तरह बैठ जाएं। एक दो मरतबा हम किक लगा लेते हैं ऐसे करके। उसके बाद मैग्नेट को टॉप पोजीशन पे लेके आना है और अब हम टैपट को चेक करते हैं। अब यही टैपट जो है पुश रॉड डालने से पहले बिल्कुल ढीले थे, जो कि अब बिल्कुल टाइट हैं और दोनों टाइट हैं। इसी वजह से किक के अंदर जो प्रेशर है वो भी कम हो चुका है। अब इनको हम लूज़ करेंगे तो प्रेशर जो है वो दोबारा आ जाएगा। इसके अलावा इन पिन की वजह से टैपट्स क्यों आवाज़ करते हैं, इस टॉपिक पे वीडियो हमने अपलोड की हुई है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, ऊपर आई बटन में भी आपको मिल जाएगा। वो वीडियो अगर आपने नहीं वॉच की तो काइंडली ज़रूर वॉच कर लीजिएगा, बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। अब इस टैपट की एडजस्टमेंट जो है दोनों टैपट्स की वो 0.08 mm की फीलर गेज के हिसाब से हमने करनी है, क्योंकि कंपनी रिक्वायरमेंट यही है। गेज के हिसाब से दोनों टैपट्स की एडजस्टमेंट जो है बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है। अब हम इनकी एडजस्टमेंट टाइट कर देते हैं और इसका टैपट कवर लगा देते हैं। एयर प्रेशर लगा के इन तीनों होल्स को भी चेक कर लेते हैं। अगर आपके पास एयर प्रेशर की सहूलत मौजूद नहीं है तो पेट्रोल की मदद से भी आप चेक कर सकते हैं। ये होल जो हैं वो बिल्कुल ठीक है। ऑयल लेट होने की वजह से ये सारी प्रॉब्लम आई है और इंशाल्लाह अब मसला नहीं आएगा। अब ये बाइक स्टार्ट हो चुकी है, आप आवाज़ भी सुन सकते हैं, पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हुई है। 100% कंप्लीट नहीं हुई, क्योंकि ऑयल की वजह से सिर्फ और सिर्फ पुश रॉड ही ख़राब नहीं होते, बल्कि और भी चीज़ें ख़राब होती हैं। रॉकर पिन, रॉकर चिड़ियाँ, केम गरारी, वेट बैरिंग, वेट सब कुछ ख़राब होता है। क्योंकि इंजन के अंदर सबसे मेन चीज़ जो है, सबसे बेस जो है वो ऑयल ही है। जैसे इंसान की बॉडी को खून की ज़रूरत होती है, इसी तरह इंजन को चलने के लिए ऑयल की ज़रूरत होती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी बाइक में कभी भी इंजन में नॉइज़ प्रॉब्लम ना हो, किसी भी चीज़ का प्रॉब्लम ना हो, तो फिर आप अपनी बाइक का ऑयल जो है वक्त पे तब्दील कराएं और किसी भी अच्छी कंपनी का ऑयल यूज़ करें। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता है इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।